हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं खाने वाला हूँ एग चाउमीन एंड थम्स अप। ये सब मैंने खुद ही बनाया, तो कैसा बना है वो मुझे पता नहीं, टेस्ट करके देखते हैं। बहुत ही अच्छा बना है, बहुत। तो मैं अब इसको साइड में रख देता हूँ। अब हाथ से खाना शुरू करूँगा, क्योंकि हाथ से खाने में मेरे को ज़्यादा मज़ा आता है।
गाइस फाइनली आई एम डन। ये खाना बहुत ही अच्छा था, बहुत ही टेस्टी था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। और मैं यूट्यूब पे नया हूँ तो प्लीज़ मेरे को सपोर्ट करो। और डिस्क्रिप्शन पे फेसबुक पेज एंड इंस्टाग्राम का लिंक है, तो प्लीज़ वहाँ जाके फॉलो कर देना। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो प्लीज़ फेसबुक पेज को फॉलो करो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।